हमें भाई नहीं पता, हमको बहुत डर लग रहा है। तो हम इस डर से हमें जीते, हमारे बच्चे की, हमारे ये बहुत प्यारी है जो हमको जोड़ के और यही हमारे परिवार की जोड़ है। बस काश हमारे बाबा हमारे परिवार के साथ थे। बहुत जल्दी आपके मामा को ढूंढ रही हूँ। हम तुम्हारे होते हैं। पता नहीं हम बाबा आ सकते हैं, ना आ सकते हैं, नहीं कर सकते। वो भी कुत्ते को मारे होंगे तभी लगे। मेरे उसके साथ हेलो, क्या हुआ? everyone, क्या बताया आपने, क्या कहा मैंने? हाँ just kids listen. सत्या तुम्हारी कठिन है। सर हमारी हिम्मत रखो। गठरी की घटना हमारे और हमारी बहन के बीच में नहीं आ सकती। वो जीत नहीं सकती, हम उन्हें जीतने नहीं दे सकते। ये खेल हमारी जीत से खत्म होगा। तो चलिए जीत कर